अमेज़न रेन फॉरेस्ट को हमारे प्लेनेट का लंग्स भी कहा जाता है, मगर बीते कुछ दिनों में अमेज़न फॉरेस्ट में लगी आग आज तक की सबसे खतरनाक आग थी। यहाँ तक कि इससे उठने वाले धुएं की वजह से आसमान में 2000 माइल्स यानी करीब 3200 किलोमीटर दूर तक कुछ भी देख पाना नामुमकिन हो रहा था। पूरी दुनिया में 9.8 बिलियन एकर्स ऑफ फॉरेस्ट हैं और ये अमेज़न रेन फॉरेस्ट 1.35 बिलियन एकर्स में फैला हुआ है, यानी पूरी दुनिया का 13% जंगल यहीं पर मौजूद है। इन सिंपल वर्ड्स, अगर पूरी दुनिया में 100 पेड़ हैं तो उनमें से 13 पेड़ सिर्फ इसी जगह मौजूद हैं, केवल इस अकेले जंगल में। वैसे तो हम सबको ये पता है कि हमारे एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन की मात्रा 21% है और इस ऑक्सीजन के परसेंटेज को मेंटेन करने के लिए कई प्लांट्स और ऑर्गेनिजम्स का बहुत इम्पोर्टेंट रोल होता है। हमारे एटमॉस्फेयर में मौजूद टोटल ऑक्सीजन का लगभग 50% हमें एक टाइनी से ओशियन प्लांट फिटोप्लैंक्टन से मिलता है। 25% ऑक्सीजन पेड़ पौधों से और बची हुई 25% ऑक्सीजन हमें अलग अलग तरह के बैक्टीरिया और एल्गाई से मिलती है। हाल ही में आपने अमेज़न के जंगलों में लगी आग के बारे में पूरे सोशल मीडिया पर कई पोस्ट और स्टोरीज देखी होंगी। बड़े बड़े एक्टर्स, पॉलिटिशियंस और बिजनेसमैन ने इस जंगल में लगी आग की फोटोज को पोस्ट करते हुए इसे लंग्स ऑफ प्लेनेट अर्थ बताया था और ये दावा किया था कि पूरी दुनिया का 21% ऑक्सीजन यहीं से आता है। लेकिन ये बात पूरी तरह से गलत है। मैं आपको बता दूं कि पूरा लैंड फॉरेस्ट मिलाकर 25% ऑक्सीजन ही प्रोवाइड करता है और अमेज़न रेन फॉरेस्ट में लगे पेड़ पौधे हमें 2 से 8% ऑक्सीजन ही प्रोवाइड कर पाते हैं। अब ये कोई छोटा नंबर नहीं है, ये अपने आप में बहुत बड़ा नंबर है। किसी एक जगह से पूरे धरती की 2 से 8% ऑक्सीजन आनी ये कोई छोटी बात नहीं है। लेकिन ऑक्सीजन के अलावा भी कई ऐसी चीजें हैं जो अमेज़न रेन फॉरेस्ट को दुनिया में जितनी भी रेन फॉरेस्ट हैं उनसे अलग करती हैं और इसका कारण है अमेज़न रिवर, जो अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बीच में से बहती हुई निकलती है। अगर दुनिया की सभी नदियों के वॉल्यूम को कंपेयर किया जाए तो अमेज़न रिवर का रैंक 1 आएगा, यानी वॉल्यूम के हिसाब से ये दुनिया की सबसे बड़ी नदी है। इस नदी की वजह से अमेज़न रेन फॉरेस्ट लिविंग बींग्स के लिए एक कंप्लीट इकोसिस्टम प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से यहाँ कई ऐसे जानवरों की स्पीशीज हैं जो केवल इन्हीं जगहों में पाई जाती हैं। न कि सिर्फ नदियों में बल्कि अमेज़न में एक अलग ही बायोडाइवर्सिटी मौजूद है। मतलब यहाँ बहुत ही अलग अलग तरह के एनिमल्स, प्लांट्स और कई डिफरेंट तरह के लिविंग बींग्स जो इंसानों ने आज तक कभी देखे भी नहीं होंगे, यहाँ पर ऐसी ऐसी चीजें पाई जाती हैं। बायोडाइवर्सिटी मदर नेचर का खजाना है और ये सिर्फ हमारे प्लेनेट पर मौजूद है, तो इसकी कीमत कितनी है ये बात सोचने वाली है और इसे कोई और नहीं बल्कि आपको और मुझे मिलकर सोचना होगा। माउंटेन गोरिल्लाज, ब्लू मॉर्फो बटरफ्लाई, ओकापी और पॉइजन डार्ट फ्रॉग जैसे कुछ ऐसे लिविंग बींग्स हैं जो सिर्फ अमेज़न रेन फॉरेस्ट में ही पाए जाते हैं। हर 1 लाख लोगों में से 440 कैंसर के केसेस रिपोर्ट किए जाते हैं। ग्लोबल लेवल पर बात करें तो कैंसर को डेथ का एक बड़ा कारण माना जाता है। कहा जाता है रिसर्चर्स ने अमेज़न के कुछ प्लांट्स को एंटी कैंसर ड्रग बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया है और मलेरिया को रोकने के लिए पहली मेडिसिन क्यूनाइन भी अमेज़न रेन फॉरेस्ट की ही देन है। इसके बाद भी साइंटिस्ट का कहना है कि उन्होंने अभी तक अमेज़न रेन फॉरेस्ट का केवल 0.5% फ्लावरिंग प्लांट्स को ही स्टडी किया है, यानी अभी हमें वहाँ के 99.5% प्लांट्स को स्टडी करना बाकी है। सोचो, अगर उन सभी प्लांट्स की स्टडी हो गई तो हमें किन किन बीमारियों का इलाज मिल सकता है। ये तो थी अमेज़न के जंगलों से जुड़ी कुछ बातें। चलो अब बात कर लेते हैं कि आखिर अमेज़न रेन फॉरेस्ट में आग लगी कैसे। वहाँ ऐसी कौन सी घटना हुई जिससे आग लगी और करीब 16 से भी ज्यादा दिनों तक यह आग फैलती चली गई। एक्चुअली अमेज़न रेन फॉरेस्ट में पैचेस यानी छोटी छोटी जगहों में आग लगती रहती है और ये एक नेचुरल फिनोमिना है। ये हर जंगलों में होता ही रहता है। 2019 में ब्राजील में 76,000 से ज्यादा आग लग चुकी है, जो कि पिछले साल यानी 2018 में केवल 40,000 थी और अभी तो 2019 खत्म भी नहीं हुआ। बिजनेस इनसाइडर की एक रिपोर्ट के मुताबिक वहां पर लगी ज्यादातर आग किसानों ने अपनी खेती करने के लिए लगाई थी। रिसेंटली यूरोपियन यूनियन की सैटेलाइट प्रोग्राम ने
इस आग की कुछ इमेजेस को कैप्चर किया, जिसमें आप देख सकते हैं कि स्मोक ने लगभग आधी से ज्यादा कंट्री को कवर कर रखा है और ये स्मोक पड़ोसी देश जैसे पेरू, बोलिविया और पैराग्वे की तरफ भी बढ़ रहा है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट का 60% एरिया ब्राजील में आता है, इसीलिए इसको प्रोटेक्ट करने की मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ब्राजील की ही है। मगर कुछ एक्टिविस्ट इस फायर का रिस्पॉन्सिबल ब्राजील के प्रेसिडेंट को मानते हैं। उनका मानना है ब्राजील के प्रेसिडेंट जेयर बोल्सोनारो ने कंट्री की इकोनॉमी को रिस्टोर करने के लिए अमेज़न रेन फॉरेस्ट को जरिया बनाया है, जिसके लिए उन्होंने एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए बनाए गए रूल्स और रेगुलेशंस को काफी हद तक घटा दिया है, जिससे पब्लिक के लिए डिफॉरेस्टेशन यानी जंगलों को काटना काफी आसान हो गया, ताकि ब्राजील के लोग वहां पर ज्यादा खेती कर सकें और उस कंट्री की इकोनॉमी को बढ़ाया जा सके। उन्होंने ये नहीं देखा कि ऐसा करने से इस जंगल पर उसका क्या असर पड़ेगा। उन्होंने बस अपनी कंट्री के बारे में सोचा और इसका प्रूफ आपको सैटेलाइट के डेटा से भी देखने को मिला। यहाँ तक कि ब्राजील की एनवायरमेंटल इन्फोर्समेंट एजेंसी का बजट भी $23 मिलियन कम कर दिया गया और इन्हीं सब कारणों की वजह से पब्लिक के लिए अमेज़न रेन फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय करना और भी ज्यादा आसान हो गया और उन्होंने धीरे धीरे करके इस जंगलों को काटना शुरू कर दिया और इस जंगल से छेड़छाड़ करना भी। और इन सारे कारणों का इफेक्ट हमें इस भयानक आग के रूप में देखने को मिला, जिसने पूरी दुनिया को हिला दिया। क्योंकि अमेज़न रेन फॉरेस्ट में आग की वजह से केवल ब्राजील को ही नुकसान नहीं होगा, इससे पूरी दुनिया के इकोसिस्टम पर असर पड़ सकता है। एज एन अवेयर सिटीजन हमें ये पता होना चाहिए कि अमेज़न रेन फॉरेस्ट हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। इसीलिए इस वीडियो को जितना हो सके अपने सभी यार दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कर देना और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके इस घंटे वाले बटन को दबाना मत भूलना, क्योंकि हम ऐसे ही ज्ञान बांटते रहते हैं।